हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे चैनल एचपी स्टडी सेंटर में। आज हम डिस्कस करेंगे कॉमनवेल्थ से कुछ रिलेटेड कुछ क्वेश्चन जो कि आने वाले एग्जाम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं, क्योंकि हाल ही में अभी आपको पता है कि ऑस्ट्रेलिया में जो है वो अभी कॉमनवेल्थ गेम्स 2000 का जो है वो ख़त्म हो गए हैं। तो वहाँ से कोई ना कोई एक इम्पोर्टेंट क्वेश्चन एग्ज़ाम में देखने को ज़रूर मिल सकता है, जो कि 1 मार्क्स का हो सकता है। सो स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, हरियाणा के 15 साल के निशानेबाज का क्या नाम है जिन्होंने कॉमनवेल्थ गेम्स में 25 मीटर रैपिड फायर पिस्टल स्पर्धा में गोल्ड मेडल जीता? ऑप्शन ए इज रोहताश बकरवाला, ऑप्शन बी दिवाकर चौहान, ऑप्शन सी इज अनीश मनवाला, ऑप्शन डी इज संदीप सिंह। इसका जो राइट आंसर है वो ऑप्शन नंबर सी अनीश मनवाला। ठीक है, इसके बारे में थोड़ा डिटेल में देख लेते हैं। अनीश मनवाला ने 15 साल के हरियाणा के 15 साल के अनीश मनवाला ने पुरुषों की 25 मीटर रैपिड फायर पिस्टल स्पर्धा में गोल्ड मेडल पर कब्जा किया। ठीक है, हरियाणा की मैं बात करूं, कैपिटल है चंडीगढ़, और मनोहर लाल खट्टर यहाँ के हैं सीएम, और कप्तान सोलंकी जो यहाँ के हैं गवर्नर। ठीक है, और यहाँ पे है एक सुल्तानपुर नेशनल पार्क। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, पहलवान बजरंग पुनिया ने पुरुषों की कितने किलोग्राम फ्री स्टाइल कुश्ती स्पर्धा के फाइनल में वेल्स के केन चार्ल्स को 10-0 से हराकर कॉमनवेल्थ गेम्स में स्वर्ण पदक जीत लिया? ठीक है, ऑप्शन है 85 किलोग्राम, ऑप्शन बी इज 65 किलोग्राम, ऑप्शन सी इज 55 किलोग्राम, ऑप्शन डी इज 45 किलोग्राम। इसका जो राइट आंसर है वो ऑप्शन नंबर बी 65 किलोग्राम। ठीक है, थोड़ा डिटेल में देख लेते हैं। पहलवान बजरंग पुनिया ने पुरुषों की 65 किलोग्राम फ्री स्टाइल कुश्ती स्पर्धा के फाइनल में वेल्स के केन चार्ल्स को 10-0 से हराकर कॉमनवेल्थ गेम्स में अपना पहला स्वर्ण पदक जीत लिया है। ठीक है, तो एग्जामिनर ये आपसे भी पूछ सकता है कि जो बजरंग पुनिया है वो किस खेल से रिलेटेड हैं। तो ऐसा क्वेश्चन भी पुट किया जा सकता है, तो वो कुश्ती से रिलेटेड हैं। ऐसे भी कई बार एग्जाम में क्वेश्चन मैंने देखे हैं जो कि ऐसे पूछे जाते हैं। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, किस भारतीय खिलाड़ी ने भाला फेंक प्रतियोगिता में स्वर्ण पदक जीता? ठीक है, ऑप्शन ए इज नीरज चोपड़ा, ऑप्शन बी इज आलोक कुमार, ऑप्शन सी इज विकास बहल, ऑप्शन डी इज तनवीर रहमान। इसका जो राइट आंसर है वो ऑप्शन नंबर ए नीरज चोपड़ा। ठीक है, थोड़ा डिटेल में देख लेते हैं। नीरज चोपड़ा कॉमनवेल्थ गेम्स की भाला फेंक स्पर्धा में गोल्ड मेडल जीतने वाले पहले भारतीय बन गए। इन्होंने फाइनल में 70 का सर्वश्रेष्ठ 86.47 मीटर का थ्रो फेंका। अब ये पूछ लें कि नीरज चोपड़ा जो है वो किस स्टेट से बिलोंग करते हैं, वो करते हैं हरियाणा से। ऐसा भी क्वेश्चन पुट किया जा सकता है। ठीक है, चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन, किस भारतीय निशानेबाज ने कॉमनवेल्थ गेम्स में महिलाओं की 25 मीटर राइफल 3 पोजीशन में स्वर्ण पदक जीत लिया? ऑप्शन ए तेजस्विनी सावंत, ऑप्शन बी अंजुम मुदगिल, ऑप्शन सी राही सरनोबत, डी इनमें से कोई नहीं। इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए तेजस्विनी सावंत। ठीक है, इसके बाद थोड़ा डिटेल में देख लेते हैं। 21वें कॉमनवेल्थ गेम्स में भारतीय निशानेबाज तेजस्विनी सावंत ने कॉमनवेल्थ गेम्स रिकॉर्ड बनाकर महिलाओं की 25 मीटर राइफल 3 पोजीशन में स्वर्ण पदक जीत लिया है। ठीक है, अगर मैं बात करूं तो ये इनका जो खेल, ये ऐसे पूछ सकते हैं कि ये किससे रिलेटेड है, तो है वो शूटिंग से। आपको बताना चाहूँगा गैस में, जो अभी हाल ही में कॉमनवेल्थ गेम्स में जितने भी हम टोटल जितने मेडल जीते हैं, सबसे ज़्यादा मेडल जीते हमने शूटिंग में। ऐसे पूछ सकता है एग्जामिनर कि सबसे ज़्यादा मेडल किस खेल में जीते हैं, वो शूटिंग में हमने सबसे ज़्यादा मेडल जीते हैं कॉमनवेल्थ गेम्स में। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, 21वें राष्ट्रमंडल खेलों में महिलाओं के डबल ट्रैप स्पर्धा में स्वर्ण पदक जीतने वाली भारतीय खिलाड़ी का नाम क्या है? ऑप्शन इज अंजलि भागवत, ऑप्शन बी श्रेयसी सिंह, ऑप्शन सी रानी सरबनोट, डी इनमें से कोई नहीं। इसका जो राइट आंसर है वो ऑप्शन नंबर बी श्रेयसी सिंह। इसके बारे में थोड़ा डिटेल में देख लेंगे। ऑस्ट्रेलिया के गोल्ड कोस्ट में चल रहे 21वें राष्ट्रमंडल खेल में श्रेयसी सिंह ने स्वर्ण पदक जीता है। श्रेयसी ने महिलाओं के डबल ट्रैप शूटिंग इवेंट में ऑस्ट्रेलियाई शूटर एमा कॉक्स को हराकर स्वर्ण पदक जीता। ठीक है, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, कॉमनवेल्थ गेम्स में 69 किलोग्राम वेट लिफ्टिंग में तीसरा स्थान प्राप्त कर कांस्य पदक जीतने वाले भारतीय वेट लिफ्टर का क्या नाम है? ठीक है, ऑप्शन ए इज़ विवेक राठौर, ऑप्शन बी इज़ दीपक लाठेर, ऑप्शन सी इज़ अजय कौशिक, ऑप्शन डी इज़ सत्यम मलिक। इसका जो राइट आंसर है वो ऑप्शन नंबर बी दीपक लाठेर। ठीक है, कॉमनवेल्थ गेम्स में 69 किलोग्राम वेट लिफ्टिंग में दीपक लाठेर ने तीसरा स्थान प्राप्त कर कांस्य पदक जीता है। ऐसा क्वेश्चन पुट किया जा सकता है कि ये किस खेल से रिलेटेड है। ठीक है, वो है वेट लिफ्टिंग। ठीक है, चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन, हाल ही में कॉमनवेल्थ गेम्स में 53 किलोग्राम भार वर्ग में किस महिला भारोत्तोलक ने गोल्ड मेडल जीता? ठीक है,
तो ऑप्शन ए अर्पिता गुप्ता, ऑप्शन बी कल्पना मेहरा, ऑप्शन सी इज़ वंशिका शाह, ऑप्शन डी संजीता चानू। तो इसका जो राइट आंसर है गाइस वो है संजीता चानू, ऑप्शन नंबर डी। ठीक है, इसके बारे में थोड़ा डिटेल में देख लेते हैं। कॉमनवेल्थ गेम्स 2018 में संजीता चानू ने भारत के लिए दूसरा स्वर्ण पदक जीता है। संजीता ने शुक्रवार को 53 किलोग्राम भार में सोने का तमगा जीता। ठीक है, जो पहला हमारा गोल्ड आया था वो आया था मीराबाई चानू की तरफ से। ये भी वेट लिफ्टिंग से ही रिलेटेड है और ये मणिपुर की हैं। ठीक है, मणिपुर। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, उस भारतीय भारोत्तोलक का नाम बताइए जिसने कॉमनवेल्थ गेम्स में 77 किलोग्राम कैटेगरी में कुल 1317 वजन उठाकर स्वर्ण पदक जीता। ठीक है, ऑप्शन है संजय चौहान, ऑप्शन बी इसदेव मलिक, ऑप्शन सी सतीश कुमार शिवलिंगम, या ऑप्शन डी भानु प्रताप सोलंकी। इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी सतीश कुमार शिवलिंगम। ठीक है, इसके बारे में थोड़ा डिटेल में देख लेते हैं। कॉमनवेल्थ गेम्स में भारतीय भारोत्तोलक सतीश कुमार शिवलिंगम ने 77 किलोग्राम श्रेणी में स्वर्ण पदक जीता। उन्होंने 317 स्नैच में 144, क्लीन एंड जर्क में 173 किलोग्राम वजन उठाया था। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, किस निशानेबाज हिना सिंधु ने भारतीय निशानेबाज हिना सिंधु ने कॉमनवेल्थ गेम्स में 25 मीटर स्पर्धा में निम्न में से कौन सा पदक जीता? ऑप्शन ए रजत पदक, ऑप्शन बी स्वर्ण पदक, ऑप्शन सी कांस्य पदक और डी इनमें से कोई नहीं। इसका जो राइट आंसर है गाइज वो है बी स्वर्ण पदक। ठीक है, इसके बारे में थोड़ा डिटेल में देख लेते हैं। भारतीय निशानेबाज हिना सिंधु ने 10 अप्रैल 2018 को कॉमनवेल्थ गेम्स में रिकॉर्ड बनाकर 25 मीटर पिस्टल स्पर्धा का स्वर्ण पदक जीत लिया। एग्जामिनर ऐसा क्वेश्चन बना सकता है कि जो भी हिना सिंधु ने जो है गोल्ड मेडल जीता है वो कितने मीटर की पिस्टल स्पर्धा में जीता, तो वो है 25 मीटर। ये भी एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है, आपको याद होनी चाहिए। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, मलेशिया की आलिया संजाना अजाहारी ने कॉमनवेल्थ गेम्स में कितने मीटर पिस्टल स्पर्धा में कांस्य पदक जीता है? ऑप्शन है 20 मीटर, ऑप्शन सी इज़ 30 मीटर, ऑप्शन सी इज़ 25 मीटर, ऑप्शन डी इज़ 15 मीटर। इसका जो राइट आंसर है वो ऑप्शन नंबर सी 25 मीटर। इसके बारे में थोड़ा डिटेल में देख लेते हैं। मलेशिया की आलिया संजाना अजहारी ने कॉमनवेल्थ गेम्स में 25 मीटर स्पर्धा में कांस्य पदक जीता। ठीक है, मलेशिया की मैं बात करूं, यहाँ की जो कैपिटल है, यहाँ की जो करेंसी है वो आपको याद रख लो, रिंगिट। ठीक है, और कोलालमपुर यहाँ की कैपिटल है। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, पृथ्वी की सबसे फिट महिला के नाम से मशहूर ऑस्ट्रेलियाई वेट लिफ्टर टिया क्लेमर टूमी ने कॉमनवेल्थ में कितने किलोग्राम स्पर्धा में स्वर्ण पदक जीता है? ऑप्शन इज़ 58 किलोग्राम, ऑप्शन बी 50 किलोग्राम, ऑप्शन सी इज़ 70 किलोग्राम, या ऑप्शन डी इज़ 85 किलोग्राम। ठीक है, तो इसका जो राइट आंसर आएगा वो ऑप्शन नंबर ए 58 किलोग्राम। ठीक है, पृथ्वी की सबसे फिट महिला के नाम से मशहूर ऑस्ट्रेलियाई वेट लिफ्टर टिया क्लेमर ट्यूमी ने कॉमनवेल्थ गेम्स में 58 किलोग्राम स्पर्धा का स्वर्ण पदक जीत लिया है। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस भारतीय खिलाड़ी ने राष्ट्रमंडल खेलों के दौरान पैरा पावर लिफ्टिंग में पुरुष हैवीवेट वर्ग में कांस्य पदक जीता? ठीक है, तो ऑप्शन ए इज़ सचिन चौधरी, ऑप्शन बी इज़ अजीत त्रिपाठी, ऑप्शन सी संजय सिंह, या ऑप्शन डी विवेक गुप्ता। इसका जो राइट आंसर है वो ऑप्शन नंबर ए सचिन चौधरी। ठीक है, इसके बारे में थोड़ा डिटेल में देख लेते हैं। भारत के सचिन चौधरी ने 21वें राष्ट्रमंडल खेलों में मंगलवार को पैरा पावर लिफ्टिंग में पुरुष हैवीवेट वर्ग में कांस्य पदक जीता है। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, किस भारतीय शूटर ने कॉमनवेल्थ गेम्स में महिलाओं की डबल ट्रैप स्पर्धा में भारत को 12वां स्वर्ण पदक दिलाया? ऑप्शन ए अपूर्वी चंदेला, ऑप्शन बी श्रेयसी सिंह, ऑप्शन सी रानी सिंह, या ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। इसका जो राइट आंसर है वो ऑप्शन नंबर बी श्रेयसी सिंह। ठीक है, ऑस्ट्रेलिया के गोल्ड कोस्ट में खेले जा रहे 21वें कॉमनवेल्थ गेम्स में मेंस हैवीवेट पैरा पावर लिफ्टिंग स्पर्धा पावर लिफ्टर सचिन चौधरी ने, यहाँ पे कुछ गलत हो गया, यहाँ पे सचिन चौधरी नहीं आएगा, यहाँ पे सचिन चौधरी नहीं आएगा, यहाँ पे श्रेयसी सिंह आएगा। तो ये कुछ गलत हो गया गाइस, यहाँ पे आएगा कि उन्होंने जो है वहाँ पे महिलाओं की डबल स्पर्धा में स्वर्ण पदक जीता है। ठीक है, श्रेयसी सिंह ने। ठीक है, तो इसके लिए माफ़ी चाहूँगा मैं। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है,
बबीता फोगाट ने ऑस्ट्रेलिया में जारी 21वें राष्ट्रमंडल खेलों में 8वें दिन महिलाओं की फ्री स्टाइल 53 किलोग्राम स्पर्धा में कौन सा पदक जीता? ऑप्शन ए रजत पदक, ऑप्शन बी स्वर्ण पदक, ऑप्शन सी कांस्य पदक है, डी इनमें से कोई नहीं। इसका जो राइट आंसर है वो ऑप्शन नंबर ए रजत पदक। ठीक है, बबीता फोगाट ने ऑस्ट्रेलिया में जारी 21वें राष्ट्रमंडल खेलों में 8वें दिन महिलाओं की फ्री स्टाइल 53 किलोग्राम स्पर्धा का रजत पदक अपने नाम किया। ये पूछ सकते हैं कि बबीता फोगाट जो किस खेल से रिलेटेड हैं, तो वो हैं फ्री स्टाइल जो है वो कुश्ती से रिलेटेड हैं। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। हमारा आखिरी क्वेश्चन है, भारतीय परिवहन सुशील कुमार ने पुरुषों की कितने किलोग्राम फ्री स्टाइल स्पर्धा में दक्षिण अफ्रीका के जोनास बोथा को हराकर लगातार तीसरे कॉमनवेल्थ गेम्स में स्वर्ण पदक जीता? ऑप्शन ए 74 किलोग्राम, ऑप्शन बी इस 70 किलोग्राम, ऑप्शन ई 54 किलोग्राम, ऑप्शन डी 84 किलोग्राम। इसका जो राइट आंसर है जो ऑप्शन नंबर ए 74 किलोग्राम। ठीक है, इसके बारे में थोड़ा डिटेल में देख लेते हैं। भारतीय पहलवान सुशील कुमार ने पुरुषों की 74 किलोग्राम फ्री स्टाइल स्पर्धा में दक्षिण अफ्रीका के जोनास बोथा को 80 सेकंड में हराकर लगातार तीसरे कॉमनवेल्थ गेम्स में स्वर्ण पदक जीत लिया। ठीक है, तो ये थे आगे क्वेश्चन। अगर मैं दक्षिण अफ्रीका की बात करूं, यहाँ की जो कैपिटल है केप टाउन भी है। ठीक है, और करेंसी है रैंड। ठीक है, आपको पता होना चाहिए। अगर मैं आपको एक और बात बताता हूँ जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है, अगर ये पूछ लें कि जो 21वें कॉमनवेल्थ गेम्स गोल्ड कोस्ट जो ऑस्ट्रेलिया में हुए थे, जो तो फ्लैग बैरियर कौन थी, वो थी पीवी सिंधु। ठीक है, और इससे पहले जो कॉमनवेल्थ गेम्स हुए थे वो कहाँ हुए थे, वो हुए थे स्कॉटलैंड में 2014 में, 2010 में हुए थे इंडिया में। ठीक है, स्कॉटलैंड में हुए थे ठीक है, स्कॉटलैंड में हुए थे। और जो जिसने आगमन किया था, शुभारंभ किया था इस कंट्री ने, वो थी स्कॉटलैंड, जिसके वहाँ पे जो पिछले जो जहाँ पर कॉमनवेल्थ गेम्स होती हैं वो स्टार्ट करता है कॉमनवेल्थ गेम्स आने वाले टाइम पे। और जो एंड किसने किया था अगर ये पूछ लें, तो वो था ऑस्ट्रेलिया। ठीक है, तो ये आपको कुछ चीज़ें हैं याद होनी चाहिए। और अगर मैं बात करूँ, इंडिया ने 66 टोटल मेडल जीते हैं और रैंक था 3rd, जिसमें थे 26 गोल्ड। ठीक है, 20 थे कांस्य पदक, 20 थे रजत पदक। ठीक है, अगर ये पूछ लें कि सबसे ज़्यादा जो है वो मेडल किस स्टेट ने जीते हैं इंडिया में, अगर टोटल 66 में से सबसे ज़्यादा मेडल कौन सा स्टेट लेके आया हुआ है, हरियाणा। और ये पूछ लें कि सबसे ज़्यादा मेडल किसने जीते हैं किस खेल में, तो वो है शूटिंग में, सबसे ज़्यादा मेडल उन्होंने जीते हैं। ठीक है, तो आज के लिए इतना ही था। तो आपके लिए क्वेश्चन भी है, आपने मेरे को बताना है कि आसाम के गवर्नर अभी कौन हैं। क्या वो जगदीश मुखी हैं, क्या वो गंगा प्रसाद हैं, क्या वो बनवारी लाल पुरोहित हैं, या नाजमा हेपतुल्ला हैं। तो कमेंट बॉक्स में आप कमेंट करके मुझे बताइए कि आसाम के गवर्नर कौन हैं। आज के लिए सिर्फ इतने ही क्वेश्चन थे। आई होप आपको अच्छा लगा होगा वीडियोस। एंड अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें अपने फ्रेंड के साथ, ताकि उनको भी बेनिफिट हो सके और वो भी अच्छे से ज़्यादा मार्क्स में स्कोर कर पाएँ। और वीडियो को आप लाइक कर दीजिए, क्योंकि जब आप वीडियो को लाइक करते हैं तो मुझे प्रोत्साहन मिलता है, काफ़ी अच्छा फील होता है कि आपको वीडियो जो अच्छी लग रही है और आपको जो मेरा जो कंटेंट है, जो मेरा एक प्रयास है वो अच्छा लग रहा है। सो वीडियो को लाइक करें। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो आप प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि ऐसी वीडियो मैं अब तक लेके आता रहता हूँ जैसे कि जिससे आपको आने वाले एग्ज़ाम में काफ़ी बेनिफिट हो सके और आप अच्छा मार्क्स स्कोर कर पाओ। सो इसी एंड के साथ, इसी कोड के साथ हम आज की वीडियो एंड करते हैं। थैंक्स फॉर वॉचिंग एंड गॉड ब्लेस यू ऑल।